Hello kids, welcome. Today we'll be discussing about the topic components of food part 2. In part 1, we had already discussed about the various nutrients and how you can get them. In this lecture, we'll be studying about the test for the nutrients and about the deficiency diseases. Now, this is a health pyramid in which they are showing what are the things which are required in more quantity and what are the things which are needed very less in our body. Now coming to the first thing, that is a test for nutrients. For the testing of nutrients, we need three things compulsorily, that is iodine, copper sulfate and caustic soda. First is for the test of carbohydrates. For testing carbohydrates, you have to take a small quantity of food item and then put 2-3 drops of dilute iodine solution. Now how to prepare dilute iodine solution, I'll tell you. Now what to do, if you put the 2-3 drops of this solution into the food item, it will turn blue black in color. Jaise hi uska color blue black ho jata hai, iska matlab hota hai ki it is the indication ki usme starch present hai. So this is the test for carbohydrates. In this picture, you can see that there are potatoes, and now here they are putting a solution of iodine in it, and the color of potatoes has turned into blue black, which means it has carbohydrates in it. Now, how do you prepare this dilute solution of iodine? For preparing, you can see the chart just next to it on the right side. A dilute solution of iodine can be prepared by adding few drops of the tincture iodine to a test tube half filled with water. मतलब एक test tube आधा भरो पानी से और उसमें थोड़े से drops tincture iodine की डाल दो तो वो dilute solution बन जाता है. Similarly, copper sulfate का solution बनाने के लिए भी if you take 2 grams of copper sulfate in 100 ml of water, वो dilute CuSO4 बन जाता है. And caustic soda के लिए भी if you take 10 grams of soda dissolved with 100 ml of water, it will give you the desired dilute solution of caustic soda. Now the next one is for proteins. Now here take a food item, crush it or make powder of it and put it in a test tube. After that put 10 drops of water in it and shake it well. Now with the help of a dropper, add 2 drops of copper sulfate solution and 10 drops of sodium hydroxide. Now when you add this and shake it, it will turn violet. If it turns violet, इसका मतलब है that it has proteins in it. इसका ये test है for the presence of proteins. In this picture, you can see clearly that a boy is testing the food item whether it has protein. So he has taken caustic soda and copper sulfate solution for the test of protein. Last one is for the test of fats. For fats, you can take any food item and crush it. Then put it in a paper and wrap that paper tightly. And then after some time, when you unwrap it, when you open the paper, you will see that the paper has turned translucent because of that grease, oil, yeah, excess fat. Jab wo paper translucent ho jata hai, iska matlab usme fats present hote hain. So fats wala sabse simple test hai, that is the easiest of the other two. Okay, now these were the three tests for testing if whether the food item has carbohydrates, proteins or fats. And we have already discussed about all the other nutrients apart from carbohydrates, proteins and fats, which were vitamins, which were minerals and refrigerant water. Now coming to the next topic, that is obesity. अब obesity क्या होता है, देखा होगा आप लोगों ने कि बहुत छोटी उम्र में भी काफ़ी बच्चे जो overweight होते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, उनको हम obese बोलते हैं. And that disease is obesity. It is a condition when a person carries excess weight, ज़्यादा वज़न उसके शरीर से ज़्यादा वेट हो जाता है और body fat, that might affect their health, जो उसकी health को affect कर सकता है, तब हम लोग कहते हैं कि that person is obese. Okay, next coming to the deficiency diseases.
हमने पहले वाले लेग वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था कि डेफिशिएंसी डिजीजेस तब होते हैं जब ठीक से हम लोग खाना ना खाएं, जब हमको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंचते बॉडी में, तो हमारी बॉडी को डेफिशिएंसी डिजीजेस हो जाते हैं. सो डिजीजेस दैट अकर ड्यू टू लैक ऑफ न्यूट्रिएंट्स ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम आर कॉल्ड डेफिशिएंसी डिजीजेस. मीन्स वो डिजीज़ अचानक नहीं हो जाते हैं या एक या दो दिन में नहीं हो जाते हैं. अगर आप ठीक से खाना नहीं खा रहे हैं कुछ दिनों के लिए तो वो डेफिशिएंसी डिजीज़ नहीं होता, बट ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम इफ़ कंटिन्यूसली, सपोज़ अगर आप रोटी और अचार रोज़ खाते हो, उससे आपका पेट तो भर जाता है लेकिन क्या आपको जो प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स चाहिए, क्या वो सारे न्यूट्रिएंट्स आपके बॉडी में पहुंच पाते हैं? नहीं. तो जब ऐसा कंडीशन हो जाए तो उस टाइम पर हमारी बॉडी में डेफिशिएंसी होने लगती है विटामिन्स और मिनरल्स की, प्रोटीन्स की, कार्ब्स की. तो तब हमारी बॉडी में डेफिशिएंसी आने लगती है, उस कंडीशन को हम बोलते हैं डेफिशिएंसी डिजीजेस. अब इस चार्ट में हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स की कमी की वजह से डेफिशिएंसी डिजीजेस हो जाते हैं और उसके सिम्टम्स भी दिए हुए हैं. सो ओवर हियर विटामिन ए दैट गिव्स लॉस ऑफ विजन, मतलब हम लोगों को पुअर आईसाइट हो सकती है, पुअर विजन हो सकता है, पीपल कैन नॉट बी एबल टू सी इन डार्क, अंधेरे में दिखाई नहीं देता, इसीलिए उसको नाइट ब्लाइंडनेस भी कहा जाता है. सो विटामिन ए की डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है. विटामिन बी की डेफिशिएंसी से होता है बेरी बेरी, जिसमें मसल्स बहुत वीक हो जाते हैं, वी डोंट हैव मच एनर्जी टू डू वर्क. नेक्स्ट कम्स विटामिन सी. विटामिन सी की डेफिशिएंसी कॉजेज स्कर्वी. स्कर्वी मीन्स ब्लीडिंग ऑफ गम्स, दांत में से खून निकलता रहता है, दांत ढीले भी हो सकते हैं उसकी वजह से, और जो वूंड्स होते हैं जब हमको कभी गिरे या चोट लगे तो वूंड्स ऑल्सो टेक अ लॉन्गर टाइम टू हील, तो दैट इज़ बिकॉज ऑफ विटामिन सी डेफिशिएंसी. नेक्स्ट कम्स विटामिन डी. विटामिन डी तो सबको पता है कि सनलाइट में से एम्पल अमाउंट ऑफ विटामिन डी मिल जाता है, लेकिन जो बच्चे ज़्यादा सनलाइट में नहीं खेलते हैं, जो आउटडोर गेम्स नहीं खेलते हैं, उनमें धीरे धीरे विटामिन डी की भी डेफिशिएंसी होने लगती है, तो दैट इज़ कॉल्ड रिकेट्स. छोटे बच्चों में ये अक्सर पाया जाता है. रिकेट्स में क्या होता है कि जो बोन्स होती हैं बहुत सॉफ्ट हो जाती हैं एंड दे बेंड, टांगों की जो बोन्स होती हैं वो बेंड हो जाती हैं, तो दैट इज़ बिकॉज ऑफ विटामिन डी डेफिशिएंसी. द डेफिशिएंसी डिसऑर्डर इज़ कॉल्ड रिकेट्स. नेक्स्ट इज़ कैल्शियम. कैल्शियम की डेफिशिएंसी से हमारे बोन्स, टीथ, नेल्स, ये सब बहुत ही वीक हो जाते हैं. सो वीक बोन्स, टूथ डीके बहुत जल्दी होता है इफ़ देर इज़ लैक ऑफ कैल्शियम इन आवर बॉडी. नेक्स्ट इज़ आयोडीन. आयोडीन तो पता ही होगा, आयोडीन नमक होता है, तो वो नमक आयोडीन का इम्बैलेंस होने की वजह से गॉइटर हो सकता है. गॉइटर एक ऐसा कंडीशन है जब हमारे गले में जो ग्लैंड्स होते हैं वो स्वेल हो जाते हैं, और बहुत ज़्यादा स्वेल हो जाते हैं, दैट टाइम दैट कंडीशन इज़ कॉल्ड गॉइटर. नेक्स्ट कमिंग टू आयन. आयन की कमी यानी खून की कमी होती है, जब वो ज़्यादा एक्सटेंड तक हो जाती है डेफिशिएंसी, तो उसको एनीमिया बोलते हैं. एनीमिया यू मस्ट हैव सीन कि जब डॉक्टर चेक करता है तो वो हमारी आँखें और जीभ देखता है, तो उसे पता चलता है कि दिस चाइल्ड इज़ एनेमिक और नॉट, तो वो आयन सप्लीमेंट टैबलेट्स और फूड खाने की सलाह देते हैं. एनेमिक पर्सन विल फील वेरी वीक, टायर्ड रहता है, थोड़ा भी काम करेगा तो जल्दी थक जाता है, तो ये कंडीशन ना हो इसके लिए, इनमें से कोई भी डिजीजेस ना हो उसके लिए हमको प्रॉपर डाइट खानी चाहिए, जो विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन रिच फूड है वो खाना चाहिए. अभी आप लोग ग्रोइंग चिल्ड्रन हो तो आप लोगों की डाइट एकदम बैलेंस डाइट होनी चाहिए, एकदम प्रॉपर डाइट होनी चाहिए, जिससे आप लोगों को कभी भी कोई चीज़ की डेफिशिएंसी ना हो. सो होप यू लाइक दिस. थैंक यू.